इशरत प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। इशरत बेबी कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। इशरत जी प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। इशरत जी कृपया अपना फ़ोन उठाएं, कोई आपको दिल से याद कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है दिल और मैं लिख रहा हूँ इशरत नाम की रिंगटोन। इशरत आपको रिंगटोन कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप भी इशरत नाम की रिंगटोन की तरह अपने नाम का कोई भी रिंगटोन बनवाना चाहते हैं या किसी और नाम का रिंगटोन बनवाना चाहते हैं तो मेरे चैनल FA9 रिंगटोन को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इशरत लाइक कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच।